नमस्कार मित्रों, क्या आपको या आपके परिवार में किसी को बार बार खांसी आती है? रात में खांसी के कारण नींद नहीं आती, बलगम निकलता नहीं है और छाती भारी रहती है, पुरानी खांसी महीनों से परेशान कर रही है, या फिर मौसम बदलते ही सूखी या बलगमी खांसी फिर से शुरू हो जाती है? तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ ऐसे पारंपरिक घरेलू उपाय जिसका उपयोग वर्षों से खांसी और कफ की समस्याओं में किया जाता रहा है। इस वीडियो में हम अलग अलग प्रकार के खांसी के लिए अलग अलग उपाय जानेंगे ताकि आप अपनी समस्या के अनुसार सही जानकारी प्राप्त कर सकें। सबसे पहले समझते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है। मुख्य रूप से खांसी को तीन भागों में समझा जा सकता है। सूखी खांसी, जिसमें गले में खुजली या गुदगुदी होती है लेकिन कफ नहीं निकलता। बलगमी या तर खांसी, जिसमें बलगम बनता है और बार बार निकलता है। रात में बढ़ने वाली खांसी, जो सोते समय अधिक परेशान करती है और नींद खराब कर देती है। अब जानते हैं इसके पारंपरिक उपाय। सर्वप्रथम उपाय के तौर पर हम समझते हैं सूखी और तर खांसी के लिए फिटकरी और देसी खांड का प्रयोग। इस पारंपरिक नुस्खे में दो चीज़ें उपयोग में लाई जाती हैं। भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम, देसी खांड 100 ग्राम। दोनों को बारीक पीस कर अच्छी तरह मिला लें। इसके बाद बराबर मात्रा की 14 पुड़ियाँ बना लें। यदि सूखी खांसी हो तो एक पुड़िया 125 मिलीलीटर गर्म दूध के साथ रात को सोने से पहले लें। यदि बलगमी खांसी हो तो एक पुड़िया 125 मिलीग्राम गर्म पानी के साथ सोते समय लें। पारंपरिक मान्यताओं के अनुसार पुरानी खांसी, सूखी खांसी, बलगमी खांसी बदलते मौसम में होने वाली खांसी में उपयोगी माना जाता है। आइए जानते हैं फिटकरी को भूनने की सही विधि। कई लोग पूछते हैं कि भुनी हुई फिटकरी कैसे बनाते हैं। इसके लिए फिटकरी को पीस कर लोहे की कढ़ाई या तवे पर गर्म करें। धीरे धीरे फिटकरी फूलने लगेगी और हल्की हो जाएगी। जब पूरी तरह फूल जाए तो इसे ठंडा करके पीस लें। इसे ही फूली हुई या भुनी फिटकरी कहा जाता है। एक अन्य विकल्प के तौर पर काली मिर्च, मिश्री और घी, इससे बनी गोलियां काफ़ी लाभकारी है। उपाय को ना कर सकें तो एक दूसरा सरल उपाय है। जी हाँ, सामग्री के तौर पर काली मिर्च लेंगे, मिश्री लेंगे, दोनों बराबर मात्रा में लेंगे। इनका चूर्ण बनाकर इतना देसी घी मिलाएं कि गोलियां बन सकें। झरबेरी के बेर जितनी गोलियां बना लें। अब इसका सेवन कैसे करना है। एक एक गोली दिन में 4 बार धीरे धीरे चूसें। इससे होने वाले लाभ। पारंपरिक अनुभव के अनुसार इससे सूखी खांसी, बलगमी खांसी, ब्रोंकाइटिस, गले की खराश, बैठा हुआ गला में लाभ मिलता है। एक अन्य विकल्प के तौर पर काली मिर्च और गुड़ का सेवन भी बहुत फायदेमंद है। सामग्री के तौर पर बारीक पीसी काली मिर्च लेंगे। इससे 4 गुना गुड़ लेंगे। दोनों मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे। अब इसका सेवन कैसे करना है। दिन में 3 से 4 बार एक एक गोली चूसेंगे। यह उपाय भी विभिन्न प्रकार के खांसी में उपयोगी माना जाता है। एक अन्य विकल्प के तौर पर मुनक्का और काली मिर्च बहुत फ़ायदेमंद है। यह सबसे आसान घरेलू उपायों में से एक है। सर्वप्रथम मुनक्का के बीज को निकाल दें। उसमें एक काली मिर्च रख कर चबाएं, फिर मुंह में रख कर सो जाएं। लगातार 5 से 7 दिन करने से खांसी में आराम महसूस होता है। अब हम जानते हैं बलगमी खांसी के लिए विशेष उपाय। अब बात करते हैं उस खांसी की जिसमें कफ अधिक बनता है। इसके लिए आप अदरक और शहद का मिश्रण उपयोगी है। सामग्री के तौर पर ताज़ा अदरक का रस लेंगे और शुद्ध शहद लेंगे। दोनों बराबर मात्रा में लेंगे। अब इसका सेवन विधि कैसे करना है। एक चम्मच मिश्रण को हल्का गुनगुना करके दिन में 3 से 4 बार लेंगे। इससे होने वाले लाभ। बलगम ढीला पड़ता है, कफ बाहर निकलता है, गले को आराम मिलता है, जुकाम में भी सहायता मिलती है। अगर बच्चे हैं तो बच्चों को बहुत कम मात्रा में यह दिया जा सकता है। उंगली पर जितना मिश्रण आ जाए उतना दिन में 2 से 3 बार पर्याप्त मात्रा माना गया है।
यदि गला बैठ गया हो तब क्या करना है? यदि जुकाम या खांसी के कारण आवाज़ बैठ गई है तो अदरक और शहद का यही मिश्रण हल्का गर्म करके दिन में 2 बार लिया जा सकता है। लोक अनुभव के अनुसार इससे गला खुलने में सहायता मिलती है। रात में खांसी आने पर क्या करें? रात की खांसी सबसे ज़्यादा परेशान करती है। ऐसी स्थिति में एक पारंपरिक उपाय बताया गया है, बहेड़ा या अदरक चूसे। जी हाँ, सोने से पहले बहेड़े के छाल का टुकड़ा या फिर छिली हुई अदरक का छोटा टुकड़ा मुंह में रखकर चूसते रहिए। इससे होने वाले लाभ, गले की गुदगुदी कम होती है, बलगम बाहर निकलने में सहायक मानी जाती है, रात में आरामदायक नींद आती है। सूखी खांसी के लिए अजवाइन का प्रयोग भी बहुत उपयोगी है। यदि खांसी सूखी है और कफ नहीं बन रहा है तो एक सादे पान के पत्ते में लगभग 1 ग्राम अजवाइन रख कर चबाएं। उसका रस धीरे धीरे निगलें। यह पारंपरिक रूप से सूखी खांसी में उपयोग माना गया है। एक अन्य तरीका के तौर पर 1 से 2 ग्राम अजवाइन रख कर ऊपर से गर्म पानी पी लें, इसके बाद सो जाएं। यह उपाय भी सूखी खांसी और श्वास संबंधी समस्याओं में उपयोगी माना गया है। अब जानते हैं कि आखिर खांसी में क्या परहेज करें। यदि खांसी या जुकाम हो तो दही, केला, बर्फ़ वाला पानी, ठंडा पेय, अत्यधिक तले हुए पदार्थ से कुछ समय तक बचना लाभकारी माना गया है। अन्य महत्वपूर्ण सावधानियां, यदि खांसी 2 से 3 सप्ताह से अधिक समय में बनी हुई है, खून आ रहा हो, सांस लेने में कठिनाई हो, तेज बुखार हो, सीने में लगातार दर्द हो तो तुरंत योग्य चिकित्सक से परामर्श लें। घरेलू उपाय चिकित्सा का विकल्प नहीं है। तो मित्रों, आज हमने जाना सूखी खांसी का उपाय, बलगमी खांसी का उपाय, रात में होने वाली खांसी के उपाय, पुरानी खांसी के लिए पारंपरिक नुस्खे हमने जाना। यदि वीडियो उपयोगी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और हमारे चैनल घर का वैद्य को सब्सक्राइब अवश्य करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।